बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, हम भी खैरियत से हैं। तो नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नासिर सिंपल लाइफ में। मैं हूं आपका मेज़बान नासिर ख़ान। तो नाजरीन, आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि सुबह सुबह रूरल लाइफ के अंदर सुबह का मंज़र, यानी विलेज के अंदर सुबह सुबह का मंज़र आज की वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। तो नाजरीन, फरवरी का जो है इस वक्त मार्च का महीना है, तो हर तरफ जो है ना सरसब्ज खेत, और इस वक्त ये आपको गंदम के ऊपर शबनम के कतरे नज़र आ रहे होंगे। ये देखिए नाजरीन, ये गंदम के ऊपर जो है ना शबनम के कतरे आपको नज़र आ रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत मंज़र, हर तरफ परिंदों की चहचहाट, सामने कीकर के दरख्त नज़र आ रहे हैं, और तहद्दे निगाह जो है ना आपको ये गंदम का खेत नज़र आ रहा है। तो नाजरीन, ये गंदम का खेत है। इस वक्त ये गंदम की बाली भी बन चुकी है। ये देखें मेरे हाथों के अंदर ये गंदम की बाली है। ये वो बाली है जिस तरह शायर किसी अपने कलाम के अंदर ये खोशे खोशे में तू, डाली डाली में तू, टहनी टहनी में तू, बाली बाली में तू। तो इस वक्त जो है ना गंदम की बाली तैयार हो रही है, और इस वक्त गंदम मार्च के स्टार्ट में ये ग्रीन कलर के अंदर जो है ना तो जो ही अप्रैल का महीना करीब आएगा तो इसका ये गंदम येलो रंग का शक्ल इख्तियार कर लेगी। येलो रंग सिटीज़न के लोग, यानी कि सिटी के लोग जो होते हैं, उन्होंने गंदम के पौधे को पहले नहीं देखा होगा। गंदम का ये जो पौधा है अपने कितने प्रोसेस से गुजर कर आटे की शक्ल में वहाँ पर पहुँचता है। जी हाँ, तो सामने जो है ना कीकर के दरख्त भी आपको नज़र आ रहे हैं। सुबह सुबह हर फसल के ऊपर जो है ना शबनम जमी हुई है। ये धनिया का पौधा है, यहाँ पे धनिया तैयार होंगी। पहले वो जो है ना हरी धनिया थी, वो इस तरह की होती है, अब जो बढ़ जाए तो ऐसे हो जाता है। और इसके साथ नाजरीन ये देखिए, ये लहसुन की फसल काश्त हुई है। ये लहसुन की फसल है। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और तुम खुदा की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और तुम खुदा की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और तुम खुदा की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। तो नाजरीन, हर तरफ परिंदों की चहचहाट, परिंदे भी अपनी रब की हम्द व सना बयान कर रहे हैं। जिस तरह कुरान मजीद फुरकान हमीद ला रैब ला शक किताब के अंदर ये बयान किया कि सुबह शाम अपने रब की पाकी बोला करो, पाकी बयान किया करो। तो ये अल्लाह ताला की मखलूक भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना बयान कर रहे हैं। वो कौवा उड़ रहा है, इसके साथ खजूर के पुराने दरख्त आपको नज़र आ रहे हैं। तो नाजरीन, इस वीडियो के अंदर आपसे माज़रत ख़्वाह भी हूँ कि अगर मुझे कैमरामैनी के कुछ आदाब असूलों का
कोई मिस्टेक हो रही हो तो उसके लिए पहले ही माजरत खा हूँ। तो इस वक्त जो है ना मार्च 6 तारीख है। ये गुंदन सामने से एक भट्ठा लगा हुआ, उसका धुआं भी आपको नज़र आ रहा होगा देहात के अंदर। और मुझे जो यहाँ पे सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ लगी है वो ये है कि ये परिंदों की चहचहाहट ने मुझे जो है ना अपनी तरफ खींचा हुआ है। नाजरीन, इसके साथ ही आज का व्लॉग ख़त्म करते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हासिल हो सके। पाकिस्तान जिंदाबाद।